गेमर और एडिटर के लिए लेके आया हूँ बहुत सी धांसू गेमिंग पीसी और बहुत ही कम बजट में लेके आया हूँ। क्या कंपोनेंट्स और क्या प्राइस होने वाला है फिर वो मैं बताता हूँ। इसके साथ जो मदरबोर्ड लेके आया हूँ मैं आपको X870 गेमिंग वाईफाई मदरबोर्ड लेके आया हूँ और DDR5। इसके साथ जो ग्राफिक कार्ड है आपका Asus का 4070 सुपर है, ग्राफिक कार्ड है 12 GB का ग्राफिक कार्ड है। NTS कोड का आपका 850 वोल्ट पावर सप्लाई हो गया आपका और 16 GB का वो रैम स्टिक है। इसके अंदर आपका 6000 मेगाहर्ट्ज का रैम स्टिक है और XPG का 1 TB Gen 4 SSD कार्ड है। इसके अंदर 360 लिक्विड कूलर है इसके अंदर और इसका वेरिएंट होने वाला है आपका गीगाबाइट का C500 और इसका जो प्राइस होने वाला है मात्र 1,35,000। चाहते हैं कस्टमाइज गेमिंग पीसी करवाने के लिए तो स्क्रीन पे नंबर है, ऑर्डर या व्हाट्सएप कर सकते हो आप। थैंक यू।